ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلق والعبد عبد وهو الله رؤوف رحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وفي مقام آخر إنك لعلى خلق عظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أربع إذا كن فيك ما ضرك ما فاتك من الدنيا حفظ أمانة صدق حديث وحسن خليقة وعفة في طعمة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين انتہائی واجب الاحترام قابل صد تکریم و تعظیم حضرات سامعین کرام بزرگان دین دنیا کے اندر ہر آدمی کی خواہش ہے ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ میری زندگی سب سے خوبصورت زندگی گزرے میری زندگی سب سے کامیاب زندگی گزرے اب ہر آدمی کا اپنا معیار ہے خوبصورت زندگی کون سی ہے کامیاب زندگی کون سی ہے ہر آدمی کا اپنا معیار ہے مسلمانوں کا اپنا ہے کافروں کا اپنا ہے پھر مسلمانوں کے اندر بھی پھر آگے کئی طبقات اور کئی گروہ ہیں ڈاکٹر یہ چاہتا ہے کہ میرے بیٹے ڈاکٹر بنے اور بڑے اچھے عہدوں پر فائز ہو عہدے دار یہ چاہتا ہے کہ جو عہدہ میرے پاس ہے میرے بیٹوں کے پاس بھی یہ رہے بلکہ اس میں ترقی کرے اگر کسی شخص کا تعلق فوج کے ساتھ ہے تو وہ یہ چاہتا ہے کہ میرے بیٹے بھی فوج میں آئیں اور اچھے سے اچھے عہدوں کے اوپر ترقی کرتے چلے جائیں یہ ہماری کامیابی کا معیار ہے ہر آدمی کی خواہش یہی ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں میرے بچے کامیاب ہو جائیں خوبصورت گھر بن جائے خوبصورت گاڑی مل جائے زیادہ سے زیادہ ہمارے پاس بینک بیلنس ہو ہماری زیادہ سے زیادہ ہماری خوبصورت زندگی کا معیار پیمانہ ہماری خواہش یہی ہے اس سے آگے نہیں اس سے آگے نہیں ہے لیکن ذرا اللہ کے نبی سے تو پوچھئے کہ آپ نے خوبصورت اور کامیاب زندگی کس زندگی کو قرار دیا ہے ایک صحابی آئے آپ کے پاس یا رسول اللہ کامیاب زندگی گزارنا چاہتا ہوں خوبصورت زندگی گزارنا چاہتا ہوں کوئی مجھے نسخہ تو بتلائیے مجھے کوئی عمل تو بتلائیے مجھے کوئی وظیفہ تو بتلائیے تو آپ نے چار باتیں آپ نے چار چیزیں ذکر کی آپ نے فرمایا اربع اذا کن نفیق چار باتوں پر عمل کر لیں چار باتیں اپنے اندر پیدا کر لے ما ذرک ما فاتک من الدنیا دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے تجھے کوئی چیز میں نقصان نہیں پہنچا سکتی
आप कामयाब रहेंगे। आपकी कामयाबी के ऊपर कोई शख्स उंगली नहीं उठा पाएगा, आपकी कामयाबी को कोई शख्स चैलेंज नहीं कर सकता। चार बातें अपने अंदर पैदा कर लेना। उन्होंने कहा जी या रसूल अल्लाह ज़रूर बतलाइए, जी या रसूल अल्लाह ज़रूर बतलाइए। तो आपने चार बातें, आपने चार चीज़ें कौन सी जिक्र की हैं? मैं क़द्र वज़ाहत क़द्र तफसील के साथ वो चार बातें, वो चार चीज़ें आप हजरात के सामने जिक्र करता हूँ। अगर तो मेरी और आपकी ज़िंदगी के अंदर वो चीज़ें मौजूद हैं तो फिर हम अगर गरीब हैं तो भी कामयाब हैं, अमीर हैं तो भी कामयाब हैं, हम शहर में रह रहे हैं तो भी कामयाब हैं, हमारा ताल्लुक देहात ज़िंदगी के साथ है हम तो भी कामयाब हैं, हम गरीब हैं तो भी कामयाब है, दो टाइम का खाना खाते हैं तब भी, तीन टाइम का खाना खाते हैं तब भी, ज़ाती मकान है तब भी, या किराए में रह रहे हैं तब भी, हमारी कामयाबी अल्लाह के नबी ने ख़ुद फरमा दिया था कि तुम्हारी कामयाबी को कोई शख्स चैलेंज नहीं कर सकता। मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि तुम कामयाब हो। चार बातें अपने अंदर रखना। सबसे पहले नंबर एक हिफ्ज़ अमानत। आपने फरमाया हमेशा अमानत की हिफाजत करना, अमानत के अंदर कभी भी खयानत मत कर, अमानत के अंदर कभी भी खयानत मत करना। मैं अपने आप को देख सकता हूँ, आप ज़रा अपने आप को देखिए कि ये बात, ये चीज़ हमारे मुआशरे में है या नहीं है। अगर हम नमाजी तलाश करना शुरू करें तो हमें नमाजी मिल सकते हैं, अगर हम तहज्जुद गुज़ार तलाश करना शुरू करें तो हमें एक गली के अंदर हमें बीसियों मिल जाएंगे, हमें हाजी मिलेंगे, हमें नमाजी मिलेंगे, हमें वो लोग भी मिलेंगे कि जो हर महीने में उम्रा करके आते हैं। लेकिन ये मेरे मुआशरे का अलमी है कि हमें अमीन शख्स कहीं भी नज़र नहीं आता कि जिसके ऊपर हम उंगली रखें, जिसके ऊपर हम हाथ रखें, जिसके तरफ हम इशारा करें और हम ये कहें कि ये शख्स अमानतदार है, इसके किरदार के अंदर किसी भी किस्म का शक शुबो नहीं है। और ये क़यामत की निशानी है। अल्लाह के नबी ने फरमाया था, आपने फरमाया था एक वक्त आएगा मसाजिद भरी होंगी नमाजियों के साथ, बैतुल्ला भरा होगा उम्रा करने वालों के साथ और हज करने वालों के साथ, तवाफ़ करने वालों के साथ। लेकिन जब बात अमीन शख्स की आएगी कि अमानतदार कौन है, आपने फरमाया कि लोग दूर दराज का सफ़र करेंगे लेकिन कहीं से भी कोई शख्स अमानतदार नज़र नहीं आएगा। और यहाँ पर एक छोटी सी बात मैं ये भी आपके सामने ज़िक्र कर दूँ, हम अमानत किसको समझते हैं भला, कि हमारे पास किसी ने पैसे रखवाए या हमारे पास किसी ने कोई चीज़ रखी है तो हम बेआईनी ही वो चीज़ उसको वापस कर दें। मेरा मुआशरा इसी को अमीन समझता है, मेरा मुआशरा इसी को अमानतदारी समझता है। लेकिन याद रखिए कि अमानतदारी का मफहूम बड़ा वसी है, बड़ा कुशादा है। मेरे पास जो ओहदा है वो मेरे पास अपने मुल्क की अमानत है, आपके पास आपकी बीवी है, आपके पास आपके बच्चे हैं, ये आपके पास अमानत है। आपके पास दुनिया का कोई भी ओहदा मौजूद है, कौम का, मुल्क का, मिल्लत, इन सब चीज़ों की वो आपके पास अमानत है। अगर आप उस्ताद हैं तो शागिर्द आपके पास अमानत है, अगर आप पीर हैं तो मुरीद आपके पास अमानत है, अगर आप इमाम मस्जिद हैं तो पीछे मुक्तदी आपके पास अमानत हैं। और अल्लाह के नबी ने फरमाया था अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही। सुनना, याद रखना, जहन में रखना, कल क़्यामत वाले दिन हर शख्स से उसके मातहतों के बारे में सवाल किया जाएगा। बड़ा भाई है तो उसके पास छोटे बहन भाई अमानत हैं, महल्ले के अंदर, मुल्क के अंदर, शहर के अंदर अगर कोई बड़ी शख्सियत है जिसकी बात मानी जाती है, जिसकी ज़ुबान के अंदर असर है, जिसके कलम के अंदर असर है, नीचे रहने वाले सारे के सारे अफराद उसके पास अमानत हैं। आप ज़रा हस्पतालों का चक्कर तो लगाइए, आप ज़रा डॉक्टरों के पास चल के जाइए तो सही, सारे एक जैसे नहीं हैं, पाँचों उंगलियाँ बराबर नहीं हैं। लेकिन मैं अपने मुआशरे का, मैं अपने मुल्क
का अक्सर तबका इस तरह का देख रहा हूँ कि डॉक्टरों की कंपनियों के साथ पहले से बात तय होती है कि आप हमारी अद्वियात लिख कर देना, आप हमारे बारे में लिख के देना कि जो दवाइयाँ सिर्फ हमारी कंपनी तैयार करती है हम आपको माहाना इतना देंगे, इतना फ़ीसद आपका है। ये ओहदा डॉक्टर के पास अमानत था, उसने लिहाज नहीं किया, उसने पासदारी नहीं की। जिस आदमी की तनख्वाह बेचारे की 20,000 है महीने की, वो 10,000 के टेस्ट कहाँ से करवा सकता है, वो 2,000 की एक गोली वो कैसे और कहाँ से ख़रीद पाएगा। ये पहली बात आपने बतलाई थी, आपने बतलाया था कि हिफ्ज़ अमानत, इन अमानत की हिफाजत करना, कभी भी इसके अंदर खयानत मत करना। 2020 का सर्वे आपको याद होगा, अभी 2023 ख़त्म हो रहा है। आप ज़रा न्यूज़, आप ज़रा ख़बरें, आप ज़रा ये सारी चीज़ें अपने सामने रखना। मुख्तलिफ़ सर्वे आपके पास आएंगे, आपके सामने आएंगे। 2020 का सर्वे बलूचिस्तान के अंदर 70,000 असातिज़ा ऐसे थे कि जो सालों से बिरून मुल्क नौकरियां कर रहे हैं और तनख्वाहें मुल्क पाकिस्तान की हुकूमत से वसूल कर रहे हैं। सरकारी टीचर हैं, सरकारी असातिज़ा हैं, एक दो नहीं है, 70,000 अफराद ऐसे थे कि जो सरकारी ओहदों के ऊपर फ़ायज़ हैं। बच्चों की ज़िंदगियां दाव पर तो इन्होंने लगाई हैं, इनके पास ये टीचिंग का ओहदा, ये अमानत थी, इन्होंने उसके अंदर खयानत की है। तो ये पहली बात अल्लाह के नबी ने फरमाई थी। आपने फरमाया था कि पहला काम क्या करना भला, पहला काम क्या करना वाला, आपने फरमाया हिफ्ज़ अमानत, हमेशा अपनी अमानत की हिफाजत करना, कभी भी इसके अंदर खयानत मत करना, इसके अंदर खयानत मत करना। नंबर दो, दूसरी बात जो अल्लाह के नबी ने फरमाई थी वो इससे भी ज़्यादा मुश्किल थी, वो इससे भी ज़्यादा मुश्किल थी। आपने फरमाया था सिदक़ु हदीसिन, कभी भी झूठ मत बोलना, झूठ मत बोलना, संजीदगी में भी मत बोलना, मजाक में भी मत बोलना, किसी भी शक्ल और किसी भी सूरत के अंदर झूठ मत बोलना। एक सहाबी है, या रसूल अल्लाह मोमिन बखील हो सकता है? आपने फरमाया हाँ मेरा उम्मती हो बखील हो सकता है। एक आए, या रसूल अल्लाह क्या मोमिन बुजदिल हो सकता है? आपने फरमाया हाँ मोमिन बुजदिल हो सकता है। एक तीसरे शख्स है, उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह क्या मोमिन झूठ बोल सकता है? आपने फरमाया नहीं, मेरा उम्मती हो मोमिन हो और झूठ बोले, आपने फरमाया ये मुमकिन नहीं है, ये हो नहीं सकता। एक और हदीस के अंदर आपने फरमाया असिदकु युंजी वल काज़िबु युहलिक, सच हमेशा नजात देता है और झूठ हमेशा हलाक करता है, झूठ हमेशा हलाक करता है। इशफाक अहमद बड़े मशहूर ड्रामा राइटर गुजरे हैं, वो एक बड़ी खूबसूरत बात इसी हदीस की वजाहत वो अपने अल्फाज में किया करते थे। वो कहते थे कि झूठ सिर्फ पहली दफ़ा आसान होता है, उसके बाद वो मुश्किल ही मुश्किल बनता चला जाता है। आप एक झूठ को छुपाने के लिए बीसियों झूठ और बोलेंगे। और सच के बारे में उन्होंने फरमाया था कि सच सिर्फ पहली दफ़ा मुश्किल होता है, फिर उसके बाद वो अपने साथ आसानियां ही आसानियां लेकर चला आता है। तो ये दूसरी बात आपने फरमाई थी। आपने फरमाया था कि सिदक़ु हदीसिन, कभी भी झूठ मत बोलना, कभी भी झूठ मत बोलना। एक आदमी मुसलमान होया, आपके हाथ पर तौबा की, इस्लाम लेकर आया, तो उन्होंने आपसे फरमाया, आपसे कहा या रसूलल्लाह मेरे अंदर ना बहुत ज़्यादा अयूब है, मेरे अंदर बहुत ज़्यादा बुराइयां, मैं बहुत सी चीज़ों का मजमूआ हूँ, मैं ये भी करता हूँ, ये भी करता हूँ, ये भी करता हूँ, आप मुझसे, मैं सारे काम यकदम नहीं छोड़ पाऊँगा, आप एक दो चीज़ें मुझसे अभी छुड़वा लीजिए और दो तीन फिर आहिस्ता आहिस्ता करके मैं छोड़ता चला जाऊँगा। तो आपने फरमाया चलें ठीक है, आप मेरे साथ वादा कीजिए, चलें ठीक है, आप मेरे साथ वादा कीजिए कि आप कभी भी झूठ नहीं बोलेंगे, आप कभी भी झूठ नहीं बोलेंगे। तो उन्होंने कहा जी ठीक है या रसूल अल्लाह, मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मैं ये जुर्म, मैं ये गुनाह अब आज के बाद नहीं करूँगा, बाकी मैं शराब का आदी हूँ, मैं नशे का आदी हूँ, मेरे अंदर फुलां बुराई भी है, फुलां भी है, मैं वो आहिस्ता आहिस्ता आपके हाथ पर छोड़ता चला जाऊँगा। तो आपने फरमाया ठीक है, आपने झूठ नहीं बोलना। अब वो शख्स चला गया, अब वो आदमी चला गया। जब रात को दीगर गुनाहों की
तरफ दिल किया ना कि मैं शराब पी लूँ, मैं चोरी कर लूँ, मैं ये काम कर लूँ, तो फौरन दिमाग में आता था कि सुबह अगर अल्लाह के नबी ने भरी मजलिस में पूछ लिया कि आज रात कैसी गुजरी, आज रात कैसी गुजरी, तो मैं झूठ तो बोल नहीं सकूँगा क्योंकि मेरा वादा है कि मैं झूठ नहीं बोलूँगा। और बड़ी मजलिस के अंदर अगर मैंने अपने तमाम अयूब बयान किए कि मेरी ये रात कैसी गुजरी है, तो मुझे शर्मिंदगी होगी। तो बस इस शर्मिंदगी को सामने रखते हुए उन्होंने तमाम के तमाम गुनाह छोड़ दिए। और सुबह अल्लाह के नबी ने फरमाया देखिए, सुबह अल्लाह के नबी ने फरमाया कि देखिए झूठ इतनी बड़ी लानत और इतना बड़ा जुर्म और गुनाह है कि उन्होंने सिर्फ एक गुनाह छोड़ने के ऊपर तौबा की थी, अल्लाह ने उसकी बरकत से तमाम के तमाम गुनाह उनसे छुड़वा लिए हैं। तो ये दूसरी बात थी, ये दूसरी बात थी कि सहाबी से आपने फरमाया था आपकी ज़िंदगी कामयाब होगी, आपकी ज़िंदगी खूबसूरत होगी, आपकी ज़िंदगी को कोई कभी नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा, क्या करने वाला, क्या करने वाला। आपने फरमाया झूठ नहीं बोलना, झूठ नहीं बोलना। तीसरा काम, तीसरी चीज़, तीसरी बात जो अल्लाह के नबी ने फरमाई थी, आपने फरमाया था हुस्नु खलीकतिन, अपने अखलाक अच्छे रखना, अपने अखलाक अच्छे रखना, अपने अखलाक के अंदर कभी कहीं किसी भी किस्म की कजी मत आने देना। खूबसूरत अखलाक क्या है, ये दायरा बड़ा वसी है, ये बाब बहुत बड़ा है, बयान करने के लिए आधा घंटा, घंटा, एक दिन, दो दिन, एक जुमा, दो जुमा, ये नाकाफ़ी है। लेकिन हम खुद देख सकते हैं कि हमारी ज़िंदगी किस लाइन की है, हम कहाँ से गुज़र रहे हैं, हमारे अखलाक खुद ब खुद बेहतर होते चले ले जाएंगे। एक ताजिर है, उसके अखलाक का दरवाज़ा और है। एक आदमी मुलाजिम है, उसके खूबसूरत अखलाक क्या हैं वो खुद जानेगा, उसको खुद महसूस होगा। एक आदमी टीचर है, एक आदमी मेहनत करता है, एक आदमी मजदूरी करता है, एक आदमी सारा दिन बाजार में रहता है, एक आदमी हस्पताल की ज़िंदगी गुजार रहा है, एक आदमी रेड़ी के ऊपर चीज़ें रख के फरोख्त कर रहा है, हर आदमी के अखलाक का दायरा अपनी ज़ात और अपने लाइन और अपने काम के एतबार से है। मैं सिर्फ दो तीन बातें आपको ऐसी, आपके सामने ऐसी जिक्र कर देता हूँ कि हर शख्स को उसकी ज़रूरत है, वो छोटा है, वो बड़ा है, वो मर्द है, वो औरत है, वो पढ़ा लिखा है, वो अनपढ़ है, वो मुलाजिम है या ताजिर है या मेहनत करने वाला है, उसका ताल्लुक हर आदमी की ज़िंदगी के साथ है। वो दो तीन चीज़ें कौन सी हैं भला? नंबर एक, हम अपने दिलों को साफ कर लें, हमारे दिल के अंदर किसी मुसलमान भाई के बारे में हसद ना हो, कीना ना हो, बुग्ज ना हो, नफरत ना हो, ये बहुत बड़ी चीज़ है। आपने ज़रा अंदाज़ा करना हो ना कि ये कितना बड़ा अमल और कितनी बड़ी चीज़ है, तो अल्लाह के नबी ने हज़रत अनस से कहा था अनस तुझे एक अमल बतलाऊं, अनस बेटा अनस तुझे एक अमल बतलाऊं, सुबह शाम तू करना, सुबह शाम वो काम करना। उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह मिलेगा क्या, या रसूल अल्लाह मिलेगा क्या? आपने फरमाया जन्नत, और सिर्फ जन्नत नहीं, जन्नत तो बहुत छोटी सी चीज़ है, जन्नत तो बहुत आम सी चीज़ है। आपने फरमाया सिर्फ जन्नत नहीं मिलेगी, जन्नत के साथ साथ मेरा पड़ोस भी मिलेगा। सिर्फ जन्नत नहीं है, सिर्फ जन्नत नहीं है, मेरा पड़ोस भी मिलेगा। हज़रत अनस उछले, खुशी से कूदे, जी या रसूल अल्लाह मैं करूँगा, मैं करूँगा। तो आपने दिल पे हाथ रखा, आपने फरमाया बेटा अनस सुबह शाम अपने दिल को टटोलते रहना कि अपने मुसलमान भाई की नफ़रत तो नहीं है, अपने मुसलमान भाई के बारे में नफ़रत तो नहीं है, हसद तो नहीं है, बोझ तो नहीं है। अगर सुबह शाम तेरा दिल साफ़ है, तेरा दिल पाक है, तो आपने फरमाया अनस जन्नत भी मिलेगी और जन्नत के साथ साथ मेरा पड़ोस भी मिलेगा। एक सहाबी हैं, बड़े मशहूर सहाबी हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस, हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस एक दफ़ा मस्जिद नबवी के अंदर ये आपके पास बैठे हुए थे, तो और भी कई सहाबा आपके इर्द गिर्द थे, तो आपने फरमाया जन्नती शख्स देखना चाहते हो?
आपने फरमाया जन्नती शख्स देखना चाहते हो, सब ने कहा जी या रसूल अल्लाह देखना चाहते हैं, तो आपने फरमाया अभी इस दरवाज़े से वो अंदर दाखिल होगा, देख लेना ये शख्स जन्नती है। तो सब सहाबा अब टिकटिकी बांध के देख रहे हैं दरवाज़े से कि कौन सी हस्ती है जिसको दुनिया के अंदर अल्लाह के नबी की ज़ुबान से जन्नती होने का लकब और शरफ मिल चुका है। तो एक आम से सहाबी आए, तहमद बांधा हुआ है, इधर कंधे के ऊपर उन्होंने कपड़ा सा रखा हुआ है, तो वो दरवाजे से आए, वुजू कर के आए थे, अभी दाढ़ी से कतरे टपक रहे थे, तो आकर वो पीछे बैठ गए। तो अब सब सहाबा बड़ी ललचाई हुई नज़रों से उनको देख रहे हैं कि इसके पास अमल कौन सा है कि अल्लाह के नबी ने इनको कह दिया कि ये जन्नती हैं। कोई बहुत बड़ी शख्सियत भी नहीं है, कोई बड़े मशहूर सहाबी भी नहीं है, उनका नाम मिलता ही नहीं कहीं किसी भी हदीस और तारीख के अंदर। तो सब सहाबा देखते देखते फिर खामोश हो गए। दूसरे दिन फिर मजलिस लगी हुई, आपने फरमाया जन्नती शख्स देखना चाहते हो, सहाबा ने कहा जी या रसूल अल्लाह देखना चाहते हैं, तो आपने फरमाया अभी इस दरवाजे से एक शख्स आएगा, देख लेना वो जन्नती है। तो कल वाले सहाबी फिर आए और कल वाली हालत के अंदर उसी तरह कपड़े पहने हुए, उसी तरह वुजू किया हुआ, उसी तरह पानी के कतरे दाढ़ी से टपक रहे हैं। तीसरे दिन फिर यही हुआ। तो अब ये जो सहाबी है ना, हज़रत अब्दुल्ला बिन आमर बिन आस, ये बड़े तहज्जुद गुजार, सारी ज़िंदगी तहज्जुद पढ़ते रहे, दिन भर रोज़ा रखते थे, इतनी ज़्यादा इन्होंने इबादत की है कि किसी और सहाबी ने इतनी इबादत नहीं की। तो ये कहते हैं कि मेरे दिल में आया कि मैं सारी रात तहज्जुद पढ़ता हूँ, दिन भर रोज़ा रखता हूँ, नमाज़ें पढ़ता हूँ, अल्लाह के नबी ने मुझे नहीं फरमाया कि ये जन्नती है, इसको कहा है कि ये जन्नती हैं। तीन दिन अल्लाह के नबी की ज़ुबान से इन्होंने जन्नती होने का टाइटल लिया है। मैं ज़रा देखूं तो सही कि इनके पास अमल कौन सा जो मैं नहीं करता। मजलिस ख़त्म हुई, इशा की नमाज़ सहाबा ने पढ़ ली, तो हज़रत अब्दुल्ला फरमाते हैं कि मैं इनके पीछे पीछे चल पड़ा। तो जब ये अपने घर में दाखिल हुए तो मुझे पता चला इनका घर यही है, तो थोड़ी देर के बाद मैंने दरवाज़ा खटखटाया तो वही सहाबी बाहर आए जिनको अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि ये जन्नती हैं। तो मैंने उनसे कहा अंकल चचा मैं आज अपने घर नहीं जाऊंगा, मेरी घर वालों से थोड़ी नाराज़गी है, मेरी चपकलश हो गई है, मैं आज रात आपके पास ठहरना चाहता हूं, आपका मेहमान बनना चाहता हूं, मुझे बनाएंगे? उन्होंने कहा मरहबा, खुश आमदेद, वेलकम बेटा। वो अंदर लेकर गए, उन्होंने जाकर खाना पेश किया। खाना खाने के बाद वो सहाबी, उन्होंने दोनों बिस्तर बनाए बेटे के लिए भी, यानी कि हज़रत अब्दुल्ला जो मेहमान बनकर आए थे, और अपने लिए भी बिस्तर तैयार किए। तो उन्होंने कहा कि जब आप आराम करना चाहें तो ये बिस्तर है। तो वो जो सहाबी थे ना जिनको जन्नती होने का टाइटल तीन दिन अल्लाह के नबी की ज़ुबानी मिला था, चादर ओढ़ी और सो गए। हज़रत अब्दुल्ला फरमाते हैं कि मैं सोया नहीं, लेकिन मैं सोने की एक्टिंग कर रहा था कि मैं देखूँ कि ये रात को क्या करते हैं। तो मैंने चादर ली, छोटा सा सुराख मैंने अपनी उंगली से कर लिया, तो अब मैं आंखें बाहर करके ना मैं देख रहा हूं कि ये रात को कब उठेंगे और नफल पढ़ेंगे या कौन सी इबादत ये रात को करते हैं। तो मैं सारी रात इंतज़ार में रहा, हत्ता कि सुबह अजान की आवाज़ आई और वो सोए पड़े थे, वो सोए पड़े थे। मुझे बड़ी हैरानगी हुई कि सारी रात ये शख्स सो के गुजार रहा है और अल्लाह के नबी इसको कह रहे हैं कि ये जन्नती है। मुझे इत्मीनान ना हुआ, मैंने कहा शायद दिन में कोई काम करेंगे। तो दिन में फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद मैं उनके पीछे चल दिया तो वो अपने बाग के अंदर चले गए। सारा दिन उस बाग के अंदर मेहनत करते रहे, मजदूरी करते रहे, जो भी काम था वो करते रहे। तो शाम को फिर वापस आ गए और आकर बिस्तर के ऊपर लेटने लगे। तो मैंने उनसे फिर कहा कि चचा चचा मैंने आज रात भी घर नहीं जाना, मैं आपके पास रह सकता हूँ? तो उन्होंने कहा जी बेटा ज़रूर आप रहिए। तो हज़रत अब्दुल्ला कहते हैं मेरे दिल में ये था कि शायद कल तबीयत ख़राब हो या रात को आँख ना खुली हो तो उठ नहीं सके, तो मैं आज रात फिर देखता हूँ। तो मैंने सारी रात मैंने उनका इंतज़ार किया, उन्होंने सो के गुजारी। अगला दिन मैं फिर उनके साथ रहा,
था, सारा दिन वो मेहनत मजदूरी करते रहे। तो जब मगरिब की नमाज पढ़ी ना दूसरे दिन, तो मैं फट पड़ा, मुझसे सब्र ना हुआ, मुझसे रहा ना गया। मैंने सारा किस्सा उनको सुनाया, चचा बात ये नहीं है, मैंने आपसे गलत बयानी की है, असल में मसला और असल में बात ये है कि अल्लाह के नबी ने आपको 3 दिन फरमाया था कि किसी ने जन्नती देखना हो तो इसको देख लेना। तो 3 दिन आप अंदर तशरीफ़ लाए थे, आप दरवाज़े से अंदर आए थे, तो मैं असल में आपकी ज़िंदगी और आपकी सुबह शाम मैं देखना चाहता था कि आपके पास अमल कौन सा है। तो मुझे कुछ भी नहीं मिला, सारी रात आप सो के गुजारते हैं, दिन में मेहनत मजदूरी करते हैं सिवाय 5 नमाजों के, थोड़े से नवाफिल और थोड़ी सी तिलावत करते हैं, इसके अलावा आपके पास कुछ भी नहीं है। तो वो कहने लगे हाँ बेटा, वो कहने लगे हाँ बेटा, मेरे पास कुछ भी नहीं है, मेरे पास कुछ भी नहीं है, मेरी सारी ज़िंदगी यही इसी तरह गुजर रही है जिस तरह आपने ये 2 दिन गुजरे हैं। तो हज़रत अब्दुल्ला फरमाते हैं मैं ना ज़रा मायूस हो के मैं वहाँ से चल पड़ा, मैं जब घर से निकला, मैं दरवाज़े से यूँ गली के अंदर दाखिल हुआ ना, तो उन्होंने पीछे से आवाज़ दी बेटा, उन्होंने पीछे से आवाज़ दी बेटा बात सुनिए। तो हज़रत अब्दुल्ला भाग कर आए कि शायद मुझे कोई अमल बतला दे कि जो मैं नहीं देख सका। तो उन्होंने फरमाया बेटा और तो मेरे पास कोई अमल नहीं है, ना मैं तहज्जुद पढ़ सकता हूँ, ना मैं बहुत ज़्यादा नवाफिल पढ़ता हूँ, ना मैं रोज़ा रखता हूँ, मैं कुछ भी नहीं करता। हाँ एक बात है, एक चीज़ है, शायद मेरे अल्लाह ने मुझे उसकी वजह से इन सब चीज़ों से नवाजा हो। तो हज़रत अब्दुल्ला उछले कूदे, चचा ज़रूर बतलाइए, चचा जल्दी कीजिए, मैं देखना चाहता हूँ, मैं पूछना चाहता हूँ। तो उन्होंने दिल पे हाथ रखा, दिल पे हाथ रखा, कहा बेटा मैं सुबह शाम अपने दिल को देखता हूँ कि किसी मुसलमान की नफ़रत तो नहीं है, मेरे पास सिर्फ एक ये अमल है, इसके अलावा मेरे पास कुछ भी नहीं है। तो हज़रत अब्दुल्ला ने कहा यूँ हाथ किया, हाँ चचा यही वो अमल है जिसने आपको दुनिया के अंदर जन्नत की बशारत दिलवाई। हाँ चचा यही वो अमल है, यही वो चीज़ है जिसने दुनिया के अंदर आपको जन्नत की बशारत दिलवाई है। इतना बड़ा अमल, जन्नत बहुत महंगी है, जन्नत इतनी सस्ती नहीं है। अगर जन्नत की कीमत पूछनी हो तो ज़रा करबला जाके देखो, वहाँ पर 72 अफराद कटे हुए हैं जिनके खून का एक कतरा दुनिया से भी ज़्यादा कीमती है। वो 72 अफराद कटे पड़े हैं जन्नत के लिए, इतनी महंगी जन्नत है। और जन्नत बहुत सस्ती बन जाएगी जब जन्नत के साथ साथ हमें अल्लाह के नबी का पड़ोस भी मिलेगा। आप एक अमल पर कह रहे हैं कि सिर्फ जन्नत नहीं, मैं अपना पड़ोस भी लेके दूंगा, लेकिन करना क्या है, लेकिन करना क्या है कि अपने दिल को हसद से पाक करना है, बूझ से पाक करना है, नफरत से पाक करना है। किसी मुसलमान बहन भाई के बारे में इसके अंदर बात मत आने देना। तो ज़रा आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि ये अमल कितना मुश्किल है कि जिसके ऊपर अल्लाह के नबी ने सिर्फ जन्नत का वादा नहीं किया, जन्नत के साथ साथ कहा कि मैं अपना पड़ोस भी लेके दूंगा। ये तीसरी बात थी, ये तीसरी चीज़ थी कि सहाबी से आपने फरमाया था कि कामयाब और ख़ूबसूरत ज़िंदगी गुजारनी है तो 4 काम करना। नंबर 1 अमानत की हिफाजत करना, नंबर 2 हमेशा सच बोलना, नंबर 3 अपने अखलाक अच्छे रखना। और अखलाक अच्छे किस चीज़ का नाम है, इसका दायरा बहुत वसी है, मैंने सिर्फ उसके अंदर से एक चीज़ उठाकर आपके सामने रखी है कि मुझे आपको हर आदमी को इसकी ज़रूरत है और बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आखिरी बात जो आपने फरमाई थी, आपने फरमाया था इफ़तुन फ़ी तुअमतिन, अपना रिज्क हमेशा पाक साफ और हलाल रखना, हराम की अमेजिश मत आने देना, रिज्क हराम के करीब मत जाना। खूबसूरत ज़िंदगी गुजारने की ये 4 उसूल हैं, हमेशा रिज्क हलाल इस्तेमाल करना।
रिज़्क़े हलाल की अहमियत कितनी ज़्यादा है भला। कुरान के अंदर अल्लाह ने कई नबियों को कई दफ़ा ख़िताब करके अलग अलग अहकाम समझाए हैं, लेकिन एक मौका, लेकिन एक जगह अल्लाह ने सब नबियों से ख़िताब करके एक बात कही थी, या अय्युहर रुसुल, ए रसूलो, ए अम्बिया की जमात, क्या करना है भला, कुलू मिनत तय्यिबात, हमेशा रिज़्क़े हलाल इस्तेमाल करना, रिज़्क़े हराम के करीब मत जाना, रिज़्क़े हराम के करीब मत जाना। रिज़्क़े हलाल की अहमियत कितनी ज़्यादा है भला। एक दफ़ा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बैतुल माल में बैठ कर ना कुछ मुसलमानों के उमूर का हिसाब कर रहे थे। हज़रत अली आए, उमर अमीरुल मोमिनीन, आपसे एक मशवरा करना टाइम है। हज़रत उमर ने पूछा अली, मशवरा मेरी ज़ात के बारे में है या मुसलमानों के इज्तिमाई मुआमलात के बारे में है? तो हज़रत अली कहने लगे, नहीं अमीरुल मोमिनीन, आपकी ख़ास ज़ात और घराने के मुतालिक है कि आपकी मसरूफियात बहुत बढ़ चुकी हैं, मैं आपसे एक मशवरा करना चाहता हूँ। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक दिया जलाया हुआ था, वो बैतुल माल के तेल से था, तो हज़रत उमर ने फौरन फूंक से उसको बुझा दिया, कहा कि ये मुसलमानों के इज्तिमाई पैसा से ये चल रहा था, अब बात उमर की ज़ात की है तो ये तेल अब इस्तेमाल नहीं हो सकता, ये तेल अब इस्तेमाल नहीं हो सकता। असल के अंदर मुसलमानों के मालों की हिफाजत यूं होती थी और असल के अंदर रिज़्क़े हलाल ये था। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ 3 बर्रे आज़मों का अकेला हुक्मरान, उमर बिन अब्दुल अज़ीज़, हमारे आज के हुक्मरानों को छोटे से छोटा ओहदा मिल जाए ना तो वो रातों रात अमीर, रातों रात करोड़ अरबपति बन जाते हैं। 3 बर्रे आज़मों का अकेला हुक्मरान उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ एक दफ़ा घर तशरीफ़ लाए, 3 बेटियां थी जवान, 3 बेटियां थी जवान, उनको बुलाया बात करने के लिए। तो जब वो बेटियां पास आई ना तो उन्होंने यूं मुंह के ऊपर हाथ रख लिया, दुपट्टा रख लिया। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने जब बात करके उनको रवाना किया तो माँ को बुलाया, उनकी वालिदा को बुलाया, कहा कि क्या बात है, बेटियाँ बीमार हैं? कहा क्या हुआ? कहा कि जब मुझसे बात कर रही थी ना तो उन्होंने मुंह के आगे हाथ और दुपट्टा रखा हुआ था, सही खुल के बात नहीं कर रही थी। तो वालिदा ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, आज 3रा दिन है, घर में खाने को कुछ नहीं है, आज बेटियों ने प्यास से खाना खाया, आज बेटियों ने प्यास से खाना खाया है, तो वो आपको उस प्यास की बदबू से बचाना चाह रही थी, शायद उन्होंने इस वजह से मुंह के आगे हाथ और दुपट्टा रखा है। 3 बर्रे आज़मों का हुक्मरान उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ और घर के अंदर खाने को कुछ भी नहीं, घर के अंदर खाने को कुछ भी नहीं है, 3रे दिन बेटियों ने खाना खाया और प्यास के साथ खाना खाया है। ईद आ गई, बच्चे आए, अब्बा कपड़े चाहिए, कपड़े नहीं है पास। कहा कि जेब के अंदर हाथ डाला, कहा कि बेटा पैसे भी नहीं है, क्या करें, तनख्वाह जो थी महीने की वो तो मैं पहले इस्तेमाल कर चुका हूँ, अब क्या करें। तो एक बेटा था सबसे बड़ा, समझदार था, उसने कहा, अब्बा जान एक मशवरा है, आप ऐसे कीजिए कि अगले महीने की तनख्वाह ना ज़रा एडवांस ले लें, पहले ले लें, अगले महीने आप काम तो करेंगे ना लेकिन आप तनख्वाह ना वसूल करना, ईद के बाद हम काम करके घर का जो ना वो अनाज खरीद लेंगे। तो उन्होंने कहा ठीक, खजानची को बुलाया, वजीर ख़जाना को बुलाया, कहा कि मुजाहिम, कहा कि ईद आ गई है, बेटों ने कपड़े ख़रीदने हैं, पास पैसे नहीं है, तो ऐसे कीजिए मुझे तनख्वाह ना एडवांस में दे दे। तो उन्होंने कहा जी ठीक है, अभी देता हूँ। वो भी तो फिर उन्हीं का तरबियत याफ्ता था ना, एक पेपर लेकर आया, कहा कि इसके ऊपर साइन कर दीजिए, मैं आपको तनख्वाह दे देता हूँ। तो जब हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने वो पेपर पढ़ा ना तो उसके ऊपर लिखा हुआ था, अमीरुल मोमिनीन अगर आप मुझे इस बात की गारंटी दें कि आप अगले महीने ज़िंदा रहेंगे तो मैं आपको तनख्वाह दे देता, मुझे ज़रा साइन कर दें, मुझे ज़रा लिख दें कि आप अगले महीने के आखिर तक ज़िंदा रहेंगे, मैं आपको तनख्वाह देने को तैयार हूँ। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने रो के वो पर्चा वापस किया और बेटों से कहा, बेटो मुझे माफ़ करना, आपका बाप आपको नए कपड़े नहीं दे सकता,
बेटा मुझे मुआफ़ करना, आपका बाप आपको नए कपड़े नहीं दे सकता। ये तीन बर्रे आज़मों का हुक्मरान था, फिर अल्लाह ने सिला क्या दिया, फौत हो गए। कब्र में जिस्म मुबारक रखा गया, किसी ने देखा कि आसमान से एक रुका यूँ उड़ता हुआ आया और आकर हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के सीने पे गिरा। तो बेटे ने उठाया कि ये रुका कहाँ से आया और इस पे लिखा क्या है। तो तारीख़ की किताबों में लिखा हुआ है, मैं अपने पास से बात नहीं कर रहा, रुके के ऊपर लिखा हुआ था, बराअतु मिनल्लाह लियुमर बिन अब्दुल अज़ीज़ मिनन्नार, उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ से लिए हमने जहन्नम से बरात का ऐलान लिख दिया। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जहन्नम में नहीं जा सकता, इसने बड़ी खूबसूरत दुनिया की क़ियादत की है। तो भाइयों ये चार बातें थीं, ये चार चीज़ें थीं, अल्लाह के नबी ने फरमाया था खूबसूरत ज़िंदगी गुजारोगे। नंबर एक हिफ्ज़ अमाना, अमानत की हिफाजत करना। नंबर दो सिद्क व हदीस, हमेशा सच बोलना। नंबर तीन हुस्न खलीकतिन, अपने अखलाक अच्छे रखना। नंबर चार इफ़तुन फ़ी तुअमतिन, हमेशा रिज़्क हलाल इस्तेमाल करना। ये चार चीज़ें बांध लीजिए और आंखें बंद करके ज़िंदगी गुजारिए, आपकी ज़िंदगी को कोई शख्स नुकसान नहीं पहुंचा सकता। ये मेरी बात नहीं है, ये अल्लाह के नबी ने सहाबी से फरमाया था। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक अता फरमाए।